नमस्कार, माया के मैजिक चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन और सिंगदाने का ग्रेवी। ये बहुत ही टेस्टी होता है। इसको चावल के साथ खाया जाता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए अब हम लोग शुरू करते हैं। ये देखिए, मैंने आधा किलो चिकन लिया है। ये सिंगदाना कच्चा था, इसको सेक लिया है। और ये जो है 18 से 20 हरी मिर्च है। ये 3 टमाटर लिए हैं मीडियम, और ये 2 प्याज। इनको हम पीसेंगे मिक्सी में। इसको भी पीसेंगे हम, सिंगदाने को, और इसका पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट की तरह पीसेंगे इसको। अब हम ये थोड़ा नमक चिकन में डालेंगे और इसको थोड़ा मिक्स करके रख देंगे जब तक हम हमारा मसाला पीस लें। दानों को मिक्सी में डाल के बारीक पीस लेंगे। सिंगदाना को हमने अभी सूखा पीसा है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। अब फिर इसको पीसेंगे वापस पानी के साथ। अब देखिए, हमने पानी डाल के पीस लिया। इसमें करीब 1.5 कप पानी डाला मैंने। अब हम इसको इसमें निकाल लेते हैं बोल में। अब हम मिक्सी में कांदा, टमाटर और ये हरी मिर्ची को पीस लेंगे। इसमें थोड़ा पानी डालेंगे और इसको पीस लेंगे बारीक। अभी हमने मसाला भी पीस लिया है, कांदा, टमाटर और हरी मिर्ची को। अब हम कढ़ाई को स्टोव पे रखेंगे। स्टोव चालू करके उसमें तेल डालेंगे। करीब 1/4 कप तेल डाला है इसमें। 1/4 कप। अब हम इसमें, इसको गर्म हो जाएगा तेल, तो इसमें हम चिकन को फ्राई करेंगे। तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें चिकन डालेंगे। अभी चिकन को थोड़ा 5 मिनट फ्राई होने देंगे। ये हमने मीडियम आंच पे 6 मिनट हो चुका है इसको। ये फ्राई हो चुका है, लेकिन सावधानी के लिए आप थोड़ा ऐसा ढक के फ्राई कीजिए ताकि आपके ऊपर छींटा न उड़े। अब हम ये हरी मिर्ची, टमाटर और कांदे का पेस्ट डालेंगे इसमें। थोड़ा मिक्स करेंगे इसको, चिकन को। अब 2 मिनट फ्राई करने के बाद हम लोग ये जो पिसा हुआ सिंगदाना है ये भी डाल देंगे इसमें। इसमें थोड़ा पानी डाल के डाल देंगे और नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। अब इसको मिक्स करके थोड़ा और पानी डालेंगे इसमें ताकि उबलेगा भी और चिकन अच्छे से सीज जाए। ये देखिए, अब इसमें 2 कप और पानी डाल दिया है मैंने, और इतना पतला होना चाहिए। अभी ये उबलेगा तो गाढ़ा होगा। अब हम इसको मीडियम से लो फ्लेम पर इसको उबलने देंगे और थोड़ा ढक के रखेंगे। अभी 10 मिनट के लिए ढकेंगे, फिर उसको खोल के देखेंगे 10 मिनट बाद। अब इसको ढके हुए 2 मिनट हो गए हैं। अभी हम बीच बीच में इसको हिलाते रहेंगे ताकि ये नीचे से ना लगे। अभी फिर थोड़ी देर हम ढक के रख देंगे इसको। 2 मिनट में फिर देखेंगे वापस। अब देखिए, इसको पकते हुए 6 मिनट हो गए हैं और अब हमारा ये पक चुका है, तैयार हो चुका है 6 मिनट में।
ऐसे इतना गाढ़ा रखिए आप ग्रेवी। अब हम इसको प्लेट में सर्व करेंगे। बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। अगर आप खा के देखिए, आपको पसंद आए तो आप कमेंट्स में जरूर लिखिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।